उठा दे। पिज्जा पिज्जा 5 पिज्जा उठा दे। 5 पिज्जा उठा हॉट पेस्ट होने चाहिए। हाँ चीज वाले। ठीक है, चीज़ वाले। कौन वाले? ठीक है, कॉर्न वाले। प्याज भी होना चाहिए। प्याज भी होगा। डोमिनोज का। डोमिनोज का। ठीक है कल को। तो अभी साहिल और पीयूष कैरावैन चला रहे हैं। तो वैसे भी सैलदा और सरदार दोनों ट्राई कर रहे हैं इसको टेंट को उठाने की। वो भी आ गए। उठेगा ना? नहीं उठेगा भाई, बहुत भारी है। बड़ा पापा जाओ, बड़ा पापा दम लगाओ थोड़ा। हड्डी पहलवान की बस की हुई। अरे उठा दे, चलो अंदर ले जाना फार्म हाउस।